A very good morning all. Hope you are fine. And as you know, I'm Dr. Anzar Ahmed, and today we are going to proceed KMAP. Actually, in the previous lecture we discussed about what is KMAP and what are the steps to involve to design KMAP. Then we try to know two variables KMAP and its numbering, then three variables KMAP, and then four variables KMAP. Okay, so I hope if you know previous lecture properly, then we can proceed and do the questions. So simplification of KMAPs. The KNAP map is completed by entering a 1 or 0 in each of the appropriate cell as per the SOP and POS form. So in the previous lectures, whatever we made cells, what we do with that cell. So if we have the SOP form, then in that cell, as per the minterms or as per the variables, we fill up ones equivalent to SOP form. And if there is a POS form, then we enter or fill 0 in place of that max term. So let's get this thing by the KMAP. To reduce the Boolean expression, first we have to mark pairs, squares and octet. So it is also the part of KMAP reduction, how to pair the ones. Actually, if we are making pair of one, then obviously it will remove variables. Why we are using KMAP, by the way? We are reducing KMAP because we want to reduce the Boolean expressions. So if we are making a group of two, then one variable will remove. If there is a group of four, then two variables will be removed. If there is octet of ones, then three variables can be removed. So this is a great technique, of course. So what is our motive by using KMAP? To get the optimum reduction, priority is given to octet first, then quad, and then pair. Okay, so first we start from making the group of a quad, then octet, then quad, then pair, if possible. It's not forcefully or somehow. We just guess where we have the pair. Now let's have an example. Solve by KMAP for the given functions. So guys, aapko ye form di ho sakti hai. This may be a questions or this may be the direct questions. Okay, I'm not taking two variables because it is so simple, you can do in a fractions of second. Because I want to start from scratch, so I think it is okay to consider two variables also. A, B, okay, this is the function given, this is a Boolean expression and we want to reduce it. So first of all, what we do, we calculate, this is the SOP form. Pehle aap ye dekhiye kaun sa hai, SOP form hai, sum of product form hai. These are the sum and this is the product. So what is the meaning of a bar? This is 0, this is b bar 0, this is b bar 0, and this is 1, and this is 1 1. Why I am writing it? Because I want to calculate the midterm equivalent to that variables. So this is equivalent to 0, this is equivalent to 1, sorry, this is equivalent to, this is equivalent to 1 and this is equivalent to 3. तो थोड़ा सा गलत हो गया है यहाँ पे, आपका देखिए 1 आएगा, 0 1 3 a bar b. okay, now we have to fill up 0 1 2 and 3, this is the numbering. okay, अब because मैंने यहाँ पे 2 ले लिया था by mistake. Now I want to correct it. अब ये 2 1 जो होगा आपका, what we will do in place of mean terms, जो भी ये mean terms हैं दिए हैं, जो हमने find out किए, आपको exam में दिया हो सकता है, तो जो भी mean terms हैं उन mean terms cell में हम सब
हम सब मिन टर्म सेल में एक वन पुट करेंगे, जैसे दिस इज जीरो, ओके दिस इज जीरो, तो दिस इज जीरो, दिस इज करेक्ट, ओके दिस इज वन, देन वन वन विच दिस इज वन, दिस इज वन, ओके देन दिस इज थ्री, थ्री इज दिस वन, और टू जो है मैंने बाय मिस्टेक ले लिया था, तो टू कुछ टू इज जस्ट, आप उसे जीरो ले सकते हैं, ब्लैंक रख सकते हैं, जीरो ले सकते हैं, इट इज दिस नो हार्ड एंड फास्ट रूल, ओके। सो आपकी अगर आप पेयरिंग जो होगी कहाँ से होगी, कैसे होगी, आप देखिए आपके एक तो आपका पेयर ये बन रहा है। हमारा पर्पस क्या होता है पेयरिंग के, हम ज़्यादा से ज़्यादा 2, 4, 8, 16 वंस की पेयरिंग कर लें, ओके देन वी विल रिड्यूस इट, हम इसे अब रिड्यूस करेंगे, ठीक। तो क्या है, अब हमें इसे रिड्यूस कैसे करते हैं, ये एक फर्स्ट गुरु, ये एक पेयर बन रहा है, एक वन पेयर बन रहा है, पहले हम इसे सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। तो एक ये ज़ीरो है और ये ज़ीरो वन है। अब इसमें बेसिक फंडा होता क्या है कि जहाँ पे ये ए की वैल्यू है, ए की वैल्यू चेंज नहीं हो रही है, तो ए की वैल्यू हम मैं ऐसे ही एज इट रख दूंगा, 0 1, बी की वैल्यू चेंज हो रही है, आई विल नॉट कंसिडर इट, सो वॉट एवर द वैल्यू इज कॉन्स्टेंट और फिक्स वी विल राइट इन द एक्सप्रेशन, जो फिक्स वैल्यू होगी कॉन्स्टेंट वैल्यू होगी वही हम एक्सप्रेशन में लिखेंगे, जो चेंज होगा वो हम एक्सप्रेशन में इंक्लूड नहीं करेंगे, एक टेक्निक ये है, ओके यू हैव टू अंडरस्टैंड इट। अब मान लीजिए अब ये दूसरा आपका पेयर ये है दिस वन, ओके ये पेयर था ना आपका, अब इस पेयर में क्या है आपका, इस पेयर में ये आ रहा है 0 1, ठीक है 0 1 आ रहा है, और ये बी की वैल्यू है, ये बी है, अब देखिए 0 1 से चेंज हो रहा है, ओके ये बदल रहा है, सो वी विल नॉट कंसिडर इट। हम क्या करेंगे, हम जो है इसको बी जो है कॉन्स्टेंट है, बिकॉज बी इसमें भी है इसमें भी है, तो दिस इज बी, अब यहाँ पे आपका क्या आ जाएगा, बी आ जाएगा, सिंपल बी आ जाएगा, ठीक है। सो ए दिस इज द आंसर, ए प्लस बी इज द आंसर, गॉट माई पॉइंट, ठीक है। चलिए अगर नहीं समझे तो एक और एग्जाम्पल लेते हैं और फिर समझने की कोशिश करते हैं। अब आज इस पे सॉल्व बाय के मैप, ओके सॉल्व बाय के मैप। अब ये आप देखिए कितने कितने वेरिएबल्स हैं, देर आर थ्री वेरिएबल्स, 1, A, B, C, सो टोटल नंबर ऑफ सेल कितने होने चाहिए भाई, 2 to the power 3, एंड दिस इज इक्वल टू 8, सो दिस विल बी 8 K मैप, के सेल, ओके। नाउ ये क्वेश्चन ऐसे भी दिया हो सकता है और डायरेक्टली आपको ये फॉर्म भी दी जा सकती है, और यहाँ पे एक और बढ़ा लीजिए सी वेरिएबल में से, ओके। सो इसमें क्या है आपका, आप देखिए या इसे डायरेक्टली कैसे इसे मिन टर्म में चेंज करेंगे, फाइंड मिन टर्म, मिन टर्म कैसे चेंज करेंगे आप, 1 1 1, ठीक है 1 1 0, देन 0 1 1, देन 0 1 0, सो दिस इज इक्विवेलेंट टू 7, दिस इज इक्विवेलेंट टू 6, दिस इज इक्विवेलेंट टू 3, एंड दिस इज इक्विवेलेंट टू 2. सो मिन टर्म्स क्या हुए हमारे, 2 2 3 6 7, ओके। नाउ अब हमें मिन टर्म मिल गए हैं, अब हम इनकी जगह पर के मैप में 1 रखेंगे, सो आपको नंबरिंग ज़रूर याद होनी चाहिए, यहाँ पे हमने दैट्स वाई, देखिए मैंने एक ही रूल फॉलो किया है, ये हमारा MSB है, ठीक है ये MSB है और ये हमारा LSB है, मैं यही रूल फॉलो करूँगा फिलहाल, जब चेंज करूँगा मैं बता दूँगा आपको। तो 0 0 इसके हिसाब से क्या होगा, 0 1 2, देन दिस इज 3, एंड देन 4, देन 5, देन दिस इज 6, एंड दिस इज 7, ओके। सो अब ये नंबरिंग हो गई, अगर आपको नंबरिंग आ गई तो रेस्ट ऑफ द थिंग्स आर सिंपल, आपको पूरा के मैप आ गया है। अब आ जाइए 2 2, कहाँ पे है 2, यहाँ पे है आपका, दिस इज 2, 1 फिलअप कर दिया आपने, 3 में भी 1 फिलअप कर दीजिए, उसके बाद 6, ये 6 और 7 है ये आप फिलअप कर दीजिए, आपको कुछ भी नहीं करना है। देखिए आपका कितनी जल्दी से आपको पता लग गया कि ये एक आपका क्वेड बन रहा है, दैट इज ग्रुप ऑफ 4,
चार आपके वंश थे और चारों का ग्रुप बन गया है। अब इसे रिड्यूस कैसे करना है, इसे इसकी फॉर्म कैसे लिखनी है। आपका देखिए, आपका पेयर एक एक वेरिएबल रिमूव करता है, आपका क्वेड दो करता है और ऑक्टेट आपका तीन वेरिएबल्स कम करता है। तो इसमें आपके तीन वेरिएबल्स हैं तो दो कम हो जाने चाहिए अकॉर्डिंगली। अब देखिए ये आपका क्या बन गया, चार। अब इसे कैसे रिड्यूस करेंगे, हम कैसे लिखेंगे, 0 1 ये चेंज हो रही वैल्यू, ठीक है। तो आपका बी कहीं नहीं आएगा बिकॉज वी विल नॉट इंक्लूड, और वी इंक्लूड ओनली द कॉन्स्टेंट वैल्यू। जिस भी वेरिएबल की कॉन्स्टेंट वैल्यू नहीं बदलेगी, कॉन्स्टेंट होगी, फिक्स्ड होगी, उसे ही हम उसे ही हम कंसिडर करेंगे। अब देखिए इन दो, ये दिस वन एंड दिस वन, दो ही आपके सेल है, दिस वन एंड दिस वन, ये चेंज हो रही है, इसे हम नहीं लेंगे। देन अब बी सी में देखिए, दिस इज बी, ठीक है, दिस इज सी एंड दिस इज बी एंड दिस इज वैल्यू ऑफ सी। अब इसमें देखिए सी चेंज हो रहा है, बी एज इट है, सो हमारी जो आपके एक्सप्रेशन आ जाएगा बी आ जाएगा, आंसर इज दिस। ये आपका सिंपल आंसर है। ओके, गॉट इट। आगे बढ़ें, एक दो क्वेश्चन और करते हैं, सॉल्व बाय के मैप। ओके, अभी इसमें मैंने क्या किया है, इसमें मैंने आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं किया है, मिन टर्म दे दिया डायरेक्ट। अगर ये है समीशन एम स्मॉल एम और ये दिया हुआ, तो आप समझ लें ये आपकी एसओपी फॉर्म है, ठीक है, ये एसओपी फॉर्म है, आपने समझ लिया। अब आप इसे आप नंबरिंग करिए, देखिए ये वाला मैं कह रहा था जो भी आप रूल फॉलो करो, सिर्फ एक करना, आप कन्फ्यूज़ नहीं होंगे। तो मैंने यही टेबल की है, मुझे याद है, जीरो आपको भी याद हो जाएगी, 0 1 2 3 4 5 6 देन 7। ओके, अब इसमें क्या है, अब आप मिन टर्म, जहाँ जहाँ मिन टर्म है, जो सेल नंबर है उसमें आप वन रख दीजिए, वन में हो जाएगा, एक ये हो गया, थ्री में हो जाएगा, ये थ्री है, ठीक है, देन 6 7 है। अब आपकी नेक्स्ट स्टेप क्या है, पेयरिंग है। अब आप पहले देखेंगे आठ का, आठ तो है ही नहीं, देखिए चार का नहीं बनेंगे। पेयरिंग कैसे बनेंगे, पेयरिंग बिल्कुल एडजेसेंट सेल के बनते हैं, डायगनल भी नहीं बनते हैं, ठीक है। आपका दिल बता देगा कि कौन सा पेयर हो रहा है, ये भी पेयर बन सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका एक पेयर बन रहा है, ठीक, और एक पेयर आपका ये भी बन रहा है, दो पेयर बन रहे हैं आपके। ये अगर आप ऐसे नहीं बनाएंगे, ठीक है, तो ऐसे बनाएंगे लेकिन ये छूट जाएगा। सो हमें ज़्यादा से ज़्यादा पेयरिंग करनी होती है, करनी चाहिए, कोई भी वन छूटना नहीं चाहिए, इम्पॉसिबल, ठीक है। तो अब इसे हम रिड्यूस करेंगे, आइए रिड्यूस करते हैं। अब इसमें आपका ये दोनों, ये सेल इन्वॉल्व है, तो इसमें ए की वैल्यू कांस्टेंट है, तो ए पहले ही हम क्या कर लेंगे, ए बार आ गया। देन दूसरा देखेंगे, दूसरी वैल्यू कौन सी चेंज नहीं हो रही, 0 1 दिस इज बी, तो बी चेंज हो रहा है, सी हमारा आ जाएगा एज इट, सी की वैल्यू 1 है। अब आप आ जाइए नेक्स्ट नेक्स्ट पेयरिंग पे, ये है, दैट इज आपका ये वाली आपकी रो है, ठीक है, ये रो है आपके सिंपल। तो ए की वैल्यू क्या है आपकी, 1 है, तो ए आ गया इज इट। अब इसमें इसमें और इसमें किसकी कांस्टेंट वैल्यू है, ए बी और सी की, यस बी की वैल्यू आपकी कांस्टेंट है, तो बी की आप यहाँ पे लिख देंगे एंड दिस इज द रिक्वायर्ड आंसर। समझ गए आप, कोई इशू तो नहीं है किसी तरह का। चलिए एक और एग्जांपल समझाते हैं एंड इट विल बी रिलेटेड टू फोर वेरिएबल, ठीक है। डरिए मत, इट इज इजी, अगर आपने टेबल नंबरिंग सब ठीक कर लिया तो आपको कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ आंख बंद करके आपको लॉजिक अप्लाई करना है, ठीक है। अब दिस इज द सॉल्व बाय के मैप, ठीक है। अब ये मैंने कहा फोर वेरिएबल कैसे है, देखिए ये फोर वेरिएबल्स ए बी सी डी और ये हमारे मिड टर्म्स है, तो ये आपकी एस ओ पी फॉर्म है। तो इसमें आपका 2 to the power n, दैट इज कितने सेल होंगे भाई, दैट इज 16, आपके देर आर 16 सेल। ओके, अब इसकी नंबरिंग आप याद कर लीजिए, मुझे याद है बट आप याद कर लीजिए, जो मैंने बताया भी था, 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, बस एक ट्रिक है आपको याद करना है, नथिंग एल्स, कैसे भी याद करिए आप, या उसे आप लॉजिक लॉजिक के बेस पे याद कर लीजिए। चलिए
अब हम भरते हैं इसमें जीरो, सॉरी वन, इसके इक्विवेलेंट जो भी वन है हमारे, जीरो, दिस इज़ जीरो, ठीक है, ये जीरो था, ठीक है। अब ये क्या था, वन, ये टू, ठीक है, ये थ्री, ठीक है, ये फोर, ये फाइव, ये आपका सिक्स, ये सेवन, ठीक है, ये आपका एट, ये नाइन, ये टेन, आपको याद हो जाएगा, मुझे तो याद है, इलेवन, ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन एंड देन फिफ्टीन, ओके। ये नंबरिंग याद कर लेंगे तो आप इजी हो जाएगा। अब इसमें आप क्या है, ज़ीरो, ये वहाँ पे वन फिल कर दीजिए, टू पे वन फिल कर दीजिए, फाइव पे कर दीजिए, जहाँ भी आपके हैं सिक्स पे कर दीजिए, देन आपका एट पे कर दीजिए, एट ये है, देन आपका सेवन पे कर दीजिए, ठीक है। जहाँ जहाँ भी आपके, जहाँ जहाँ भी आपके जहाँ जहाँ भी आपके ये सब हैं आप वो फिल कर दीजिए, ठीक है। मैंने यहाँ भी दे दिया है आपको और यहाँ पे भी बता दिया है, ठीक। देन अब इसे मिनिमाइज़ करेंगे। मिनिमाइज़ करने के लिए क्या करेंगे आप, पहले आप देखेंगे आपका आठ का ग्रुप तो नहीं बन रहा है, आठ का नहीं बन रहा है, देन आप देखिए क्लियरली एक एक ये बन रहा है, ठीक है। तो पहले आप इसे रिड्यूस कर लीजिए, कर लेते हैं रिड्यूस हाथों हाथ, उसके बाद हम देखेंगे नेक्स्ट ग्रुप क्या होगा। तो इसमें देखिए ये दोनों आपकी रोज़ और ये कॉलम, ठीक है, ये रोज़ और ये कॉलम दो आपके इंक्लूड हो रहे हैं। तो इसमें आप देखिए ए बी की वैल्यू में कौन सा चेंज हो रहा है, आपकी ए की वैल्यू चेंज हो रही है, बी आपका एज इट है, ठीक है, बी आपका बी आ गया। अब इसमें देखिए आपके वर्टिकल सी डी में तो सी की वैल्यू चेंज हो रही है, डी आपका एज इट आ गया, तो डी लिख देंगे आप यहाँ पे। अब देखिए ये एक एक्सप्रेशन आ गया, आपने देखिए दो वेरिएबल्स आपके यहाँ पे रिमूव हो गए इसमें, चार वेरिएबल्स में से। अब क्वेड का यही वादा था कि क्वेड दो वेरिएबल्स रिमूव कर देते। अब देखिए कॉर्नर्स पे आपके वन वन है, सो इसमें क्या है, आप अगर मिरर इमेज है आपके, बिल्कुल मिरर इमेज लग रही है, दैट इज ये इसकी मिरर इमेज है, ये इसकी मिरर इमेज है, ये इसकी मिरर इमेज है, तो आप यू कैन मेक द पेयर। जो जिस भी सेल में अगर आपकी इमेज मिरर इमेज बन रही है तो आप उसे क्वेड या पेयर या ऑक्टेट बना सकते हैं। तो दिस वन, दिस वन, दिस वन, दिस वन, इनको मिला करके हमने एक ऑक्टेट वो बना दिया है, क्वेड मीन्स दैट इज ग्रुप ऑफ फोर्स। अब हम इसे रिड्यूस करेंगे। अब रिड्यूस कैसे करेंगे, पहले हम ये देख लेंगे, देखिए इसे फोल्ड करेंगे, दैट इज वी विल फोल्ड, आप उसे फोल्ड करिए और तब देखिए कि क्या होगा। तो आपके फोल्ड में ये वैल्यूज़ आ जाएगी 0001 की। तो आप ए बी के में देखिए यहाँ पे और इस वाले में कौन चेंज हो रहा है, आपका ए चेंज हो रहा है, बी आपका एज इट है और बी की वैल्यू क्या है, जीरो है, सो बी बार। अब देखिए ये तो ये हो गया। अब इसमें इस दिस वन एंड दिस वन, आप ये यही कॉलम है, तो इन कॉलम में आप देखिए सी डी के में क्या चेंज हो रहा है, आपका सी चेंज हो रहा है, डी जो है आपका जीरो है, मिस बार, तो एज इट आ जाएगा। एनी इशू, कोई प्रॉब्लम, गॉट इट, समझ आ रहा है, कर लेंगे, ठीक है, कर लेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब मैं आपको दूसरा एक और मेथड बताता हूँ। ये तो सब आपका एसओपी का हो गया है, मान लीजिए पीओएस फॉर्म दी हुई है भाई, क्वेश्चन बहुत तरह से आ सकता है क्योंकि ये आपका लॉजिक डिज़ाइन है, तो लॉजिक कैन बी अप्लाई एवरी एवरी वे एनी टाइम। चलिए ये देखिए आपका तीन मैप, थ्री वेरिएबल्स का के मैप है, तो पहले आप इसके नंबर ऑफ सेल निकाल लीजिए, टू टू द पावर थ्री इज इक्वल टू एट, ठीक है। अब मैंने उसे ये भी बना लिया, जीरो, वन, टू, थ्री, देन फोर, देन फाइव, देन सिक्स एंड देन सेवन, ये मैंने नंबरिंग भी कर ली है। अब क्या करना है मुझे, अब मैं ये दिया हुआ है आपका एम है और ये पाई है, ये पॉस फॉर्म दी भी है भाई, पॉस फॉर्म। अब ये के मैप से सॉल्व करने को कह रहा है, तो क्या इसका मेथड सेम है या चेंज है? यस, मैंने बताया था कि आपका मेथड चेंज हो जाता है।
एसओपी में हम मिन टर्म्स यूज करते हैं और पीओएस में हम मैक्स टर्म यूज करते हैं। एसओपी में हम जब मिन टर्म्स हमें सेल में रखने होते तो वहाँ पे वन से इंडिकेट करते हैं, और पॉस फॉर्म में हम जब मैक्स टर्म, जो मैक्स टर्म होता है उसकी जगह पे हम जीरो को फिल करते हैं। तो देखिए आप जीरो, देखिए जीरो मैंने यहाँ पे जीरो रख दिया, देन आपका थ्री, थ्री पे जीरो रख दिया, देन सिक्स पे जीरो रख दिया है, एंड देन सेवन पे जीरो रख दिया है। ओके गाइज, इज इट क्लियर? कोई इशू तो नहीं है, समझ आया? एस ओ पी में मिन टर्म्स पे हम वन फिल करते हैं और रेस्ट में जीरो फिल करते हैं या ब्लैंक रहने देते हैं, और हम प्योर पॉस फॉर्म में जहाँ पे मैक्स टर्म होता है उस वैल्यू के, उस सेल के इक्विवेलेंट हम जीरो फिल करते हैं और रेस्ट में हम ब्लैंक छोड़ते हैं या फिर वन भर देते हैं। ओके, अब हाँ, वी विल गो फॉर द पेयरिंग। अब पेयरिंग हम उसमें वन की करते थे और इसमें हम जीरो की पेयरिंग करेंगे। तो एक पेयर तो हमारा ये बन रहा है, ठीक है, एक पेयर हमारा ये बन रहा है और एक ही पेयर बन रहा है, ठीक है। हाँ, इसका भी पेयर आप बना सकते हो, इसका पेयर इसके साथ बना सकते हो, बट ये इसका पेयर किसी के साथ नहीं बनेगा, ठीक है। दिस इज द सिंगल टर्म, इसका आप एज इट लिखेंगे। ओके, तो चलिए मैं यहीं से शुरू करता हूँ। अब इसका एक्सप्रेशन आपके हिसाब से क्या आएगा? ए ए ए बार, बी बार और सी बार, ये एक्सप्रेशन है ना इसका, दिस वन जीरो के लिए, ठीक है, ये एक्सप्रेशन है। अब क्या करेंगे आप, आपने ये कौन सी फॉर्म लिख दी? एस ओ पी, आपको याद रखना है ये। पी ओ एस नहीं है अभी, पी ओ एस कब होगी? हम क्या करेंगे, ए, और देखिए अब एक मैप के मैप में एक और फंडा है जहाँ पे हमारा कॉम्प्लीमेंट होता है उसे नॉन कॉम्प्लीमेंट कर देते हैं, जो कॉम्प्लीमेंट, जो नॉन कॉम्प्लीमेंट होता है उसे कॉम्प्लीमेंट कर देते हैं, एंड वाइस वर्सा। तो जैसे ए है यहाँ पे, तो ये ए बार है तो ये हो जाएगा प्लस, बिकॉज दिस इज पॉस, बी प्लस सी, ठीक है, ये आ गया आपका एक्सप्रेशन, ठीक, दिस इज द दिस एक्सप्रेशन, ये एक्सप्रेशन आपका आ गया, ठीक है। ये मैंने आपको समझाने के लिए किया था, लेकिन चलिए कोई बात नहीं, यहाँ समझा दिया, ठीक है। क्या करना होगा, इसे पॉस फॉर्म में ही लिखना पड़ेगा। पॉस फॉर्म में हम कैसे लिखते हैं, प्लस करके। तो ए, अब ये अगर जीरो है तो हम इसे मानते हैं वन, और वन है तो उसे मानते हैं जीरो नेक्स्ट टर्म के लिए। ओके, थोड़ा सा कन्फ्यूजन है लेकिन आपको याद हो जाएगा। अब चलिए इसे रिड्यूस करते हैं, इसे रिड्यूस करते हैं। कैसे रिड्यूस करेंगे, बिल्कुल ऐसे ही जैसे हमने आपको मिन टर्म में किया था। अब इसमें आप देखिए ए की वैल्यू जो है वो वेरी कर रही है, सो इट विल नॉट बी कंसिडर्ड एट ऑल, इसे ऐसे छोड़ देते हैं। अब दूसरी वैल्यू क्या है हमारी, बी एंड सी, दिस इज वन वन, अब ये वन वन है, दिस इज बी सी, सो हम क्या करेंगे, इन पे बी बार प्लस सी बार, बी बार प्लस सी बार, ठीक है, ये एज इट आ गया आपका। ओके जी, अब आप ये देखिए, एक ग्रुप और मैंने बना दिया है आप का बन रहा है, ऐसे भी बन सकते हैं अगर एक ऑलरेडी पेयरिंग हो चुकी है और एक एडजस्टेड वन या जीरो वैकेंट है तो वो उसके साथ पेयरिंग कर सकता है, देयर इज नो नीड, देयर इज नो हार्म एट ऑल, ठीक है। अगर आप उसे अकेले लिखेंगे तो टर्म्स बढ़ जाएंगे, बट हमें रिड्यूस करना होता है। अब ये वाला लीजिए आप, ये दो आपके सेल इंक्लूड हो रहे हैं पेयरिंग में जीरो जीरो की, तो आपका ए जो है, ये जो ए है ये आपका ए, ए सिंगल ए है, तो ये ए आ गया। ओके, देन आपका इन दोनों में क्या चेंज हो रहा है, सी चेंज हो रहा है, दैट इज बी आपका एज इट है, बी जो है आपका एज इट है। ओके, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, हम उसे पॉस फॉर्म में जब चेंज करेंगे, ए बार इन्वर्ट कर देंगे, ए बार प्लस बी बार, ठीक है। अब ये जो मैंने सिंगल ले लिया था पहले, ये सिंगल कंसिडर किया था तब उसके हिसाब से ये आंसर आ रहा था, अब आपका आंसर जो है ये आंसर आ रहा है, ठीक है, ठीक है। सो ऑल ऑफ सडन मुझे याद आया कि ये पेयर बन सकता है, सो दिस इज द राइट आंसर, कन्फ्यूजन तो नहीं है, क्लियर है, ठीक है। आप कुछ भी अगर समझ नहीं आता है तो यू कैन आस्क,
तो आपने इसमें देखा कि हमने इसे मैक्स टर्म से मैक्स टर्म दिए थे, उससे हमने सॉल्व किया एंड दिस इज द आंसर। आप इसे छोड़ दीजिए, मैंने सिर्फ आपको समझाने के लिए ही किया था, वो ऑलरेडी मैंने सब यहाँ पे साइड में एक्सप्लेन कर दिया। ओके अब आजिए दूसरा एक मेथड और देखते हैं कि आपके आपके जो है सॉल्व के मैप यूजिंग मैक्स टर्म। अब देखिए मिन टर्म्स आपके दिए हुए हैं, जहाँ पे ये समीशन एम होगा दैट विल बी द मिन टर्म। ये मिन टर्म्स आर गिवन 1, 3, 6, 7। अब ये कह रहा है कि यूजिंग मैक्स टर्म कर यूज़ करके बनाना, दिया हुआ है आपका एसओपी दिया हुआ है और पीयूएस में सॉल्व करना है, पीयूएस में सॉल्व करना है। तो गाइस क्या करेंगे आप, मैंने बताया था कि आपको मिन टर्म और मैक्स टर्म कैसे चेंज होते हैं। जहाँ पे मिन टर्म्स होंगे आप उसमें से जो मिन टर्म में जो भी वेरिएबल नहीं है उन्हें एक्सट्रैक्ट कर लीजिए, वो मैक्स टर्म होने चाहिए। अब देखिए 1, 3, 6, 7 आपके कितने इसमें वेरिएबल्स होंगे, 3 वेरिएबल्स होंगे। देखिए यहाँ पे दिया भी है आपका, तो टोटल नंबर ऑफ सेल कितने होंगे, 2 to the power 3 is equal to 8। ओके और ये जो है आपका नंबरिंग आप प्लीज़ याद कर लीजिए, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 and 7। ओके ये आपका नंबरिंग हो गया। अब आइए कि हम इसे करेंगे कैसे। अब इसमें जो भी मिन टर्म है, ये मिन टर्म में जो भी हमारा वेरिएबल जो भी नंबर नहीं आ रहा है 0 to 7, वो हमारे मैक्स टर्म होंगे। तो यहाँ पे 1 है, 0 नहीं है, 0 यहाँ पे आ जाएगा। 2 भी यहाँ नहीं है, तो 2 यहाँ पे आ जाएगा। देन उसके बाद 4 भी नहीं है, 4 भी आ जाएगा। 5 भी नहीं है, 5 भी आ जाएगा। 6 और 7 है, तो ये हमारे मैक्स टर्म में मैक्स टर्म आ गया, मैक्स टर्म आ गए। अब सिंपल सा जो प्रीवियस मेथड मैंने फॉलो किया था पीयूएस फॉर्म के लिए वो करेंगे। अब हम जो हमारे मिक्स टर्म मैक्स टर्म है उनकी जगह पे हम वी विल फिल अप 0, जैसे 0, 2, देखिए यहाँ भी 0 हो गया, देन 4, 5, 4, 5, ठीक है डन। तो ये आपका एक क्या हो गया, ये मैक्स टर्म में कन्वर्ट हो गया। अब इसकी पेयरिंग कर लीजिए, पहले हम पेयरिंग जो है देखते हैं इसकी कर लेते हैं, इसकी इसकी भी हो जाएगी बट ये अकेला रह जाएगा। तो पहले मैंने उसे दोनों को कवर कर लिया है एंड देन वी विल मिनिमाइज, इसे मिनिमाइज कर लेते हैं। देखिए ए इंक्लूड हो रहा है और बी सी इंक्लूड हो रहा है, तो ए तो ए दैट इज ए पहले आप एसओपी फॉर्म में लिख लीजिए, बाद में कन्वर्ट कर लेंगे। ए देन बी सी में क्या चेंज हो रहा है आपका, कांस्टेंट क्या है, बी बार, ठीक है बी बार कांस्टेंट है आपका। ओके सो जब हम मैक्स टर्म में करेंगे तो हम सिंपल इसे कॉम्प्लीमेंट कर देंगे, ए बार प्लस बी, ठीक है ए बार प्लस बी, ये आपका ये टर्म आ गया। देन अब 2 0 और बचे हैं जो पेयरिंग करेंगे। देखिए ये मिरर इमेज है, दिस वन एंड दिस वन, ये मिरर इमेज है, दे कैन कंबाइन टू मेक ए पेयर। ओके सो इसमें आप जब रिड्यूस करेंगे तो ये वाला दिस वन एंड दैट वन यू विल काउंट। अब 0 जो है कांस्टेंट है, आई मीन ए कांस्टेंट है ए, ठीक है। देन आपका दिस दिस सेल और दिस सेल व्हाट इज चेंजिंग, बी सी में क्या चेंज हो रहा है, देखिए आपका सी चेंज हो रहा है, बी आपका एज इट है, दिस वन आपका सी सी सॉरी सी जो है वो कांस्टेंट है, बी चेंज हो रहा है दैट इज सी बार। तो इसे क्या लिखेंगे, ए बार सॉरी ये भी ए बार था, दोनों ए बार है, ए बार एंड सी बार, सो इट विल बी ए प्लस सी एंड दिस इज दिस टर्म, ये आपका आ गया ये वाला टर्म। ओके तो ये ही आपका आंसर है। अब गाइज आप ये पूछोगे कि जब आप पॉस से शॉप में या शॉप से पॉस में करते हैं तो क्या आंसर सेम आता है, चलिए देख लेते हैं क्वेश्चन इसका भी। ये एक आपका क्या है, मिन टर्म्स दिए हुए हैं, ठीक है मिन टर्म्स दिए हुए हैं, सिंपल सा क्वेश्चन है, मिन टर्म्स दिए हुए हैं आपको, एसओपी दी हुई है, एसओपी दी हुई है, दिस इज एसओपी। अब आप एसओपी दी हुई है तो आप क्या करेंगे, इनके मिन टर्म्स के इक्विवेलेंट आप 3 वेरिएबल्स हैं, 7 देखिए वेरिएबल्स यहाँ से पता लग जाएगा आपका, अदरवाइज आप इन्हें मिड टर्म्स को चेक कर लीजिए, अगर 7 से एक्सीड कर रहे हैं तो इट मीन्स 8, 9, 10 है, तो 4 वेरिएबल्स हैं।
अगर 7 से नीचे हैं देन इट इज़ 3, और आप 4 से नीचे हैं, 4 तक हैं तो 3 तक हैं तो देन इट इज़ 2 वेरिएबल। तो यहाँ पे फिलअप कर लिया सब, फिलअप करने के बाद आप पेयरिंग कर लेंगे, ये पेयरिंग हो जाएगी, ये पेयरिंग हो जाएगी, ठीक है। पेयरिंग करने के बाद आपका जो आंसर है ये आ जाएगा, ठीक है, ये आंसर आ जाएगा। ओके, अब मान लीजिए, कि दिस इज क्या है आपका, हाँ ये से SOP था, दिस इज हाँ सॉल्व बाय के मैप यूजिंग मैक्स टर्म। तो हमें इसे टर्म को निकाल दीजिए, सिर्फ हमें सॉल्व बाय के मैप करिए इसे, बिकॉज हम ये देखना चाहते हैं कि SOP और PS का आंसर क्या सेम आता है। देखिए अब इसमें आप क्या करेंगे कि इसे सॉल्व करेंगे सॉलिड बाई, ये आपके लिए क्वेश्चन है, सॉल्व सॉल्व इट बाई मैक्स टर्म। मिन टर्म से मैंने सॉल्व कर दिया है, मैक्स टर्म से आप सॉल्व करिए, और उसके लिए आपको क्या चाहिए होगा, पाई एम कैपिटल एम, क्या हो जाएंगे, 0 देन 2 देन 4 देन 5, ठीक है, ये मैक्स टर्म आ जाएंगे जो प्रीवियस मेथड है उससे आप 0 फिल करके, और फिर देखिए आंसर क्या आता है, द आंसर शुड बी मैच, ये आंसर और ये आंसर सेम आना चाहिए। ओके, तो गाइज इट वॉज ऑल अबाउट दैट वन, बस ये आप खुद करिएगा, आप एज ए प्रैक्टिस सॉल्व बाय के मैप। अब इसमें देखिए ये आपका क्या दिया हुआ है, आप पहले ये देखिए ये मिन टर्म है या मैक्स टर्म है, जस्ट ट्राई टू फाइंड आउट, दिस इज द मैक्स टर्म, ये आपका मैक्स है, मैक्स टर्म है तो दैट इज पॉस फॉर्म है, ये पॉस फॉर्म जब है तो आप क्या करेंगे, ये सब इस 0 0 फिल करेंगे और उसको कंबाइन करेंगे, देन आंसर शुड बी इट, प्लीज मैच इट, डू इट, और ये हो गया आपका। देन ऑन द नेक्स्ट टर्न वी विल डिस्कस अबाउट द डोंट केयर कंडीशन ऑफ मैप के मैप। टिल नाउ इफ यू आर नॉट गेटिंग एनी थिंग प्लीज़ लेट मी नो। पहले आप समझने की कोशिश करना, बार बार रिपीट करके देखना व्हाट आई एम सेइंग, ठीक है, वेयर आई एम रॉन्ग, मे बी थोड़ा बहुत आपका टाइपिंग एरर आ सकती है तो प्लीज़ करेक्ट इट, लेकिन कुछ समझ नहीं आए तो यू कैन कम इन द डिस्कशन क्लास और जस्ट कैन आस्क ऑन द व्हाट्सएप ग्रुप, और नेक्स्ट ऑन द नेक्स्ट टर्न वी आर गोइंग टू हैव द गूगल मीटिंग और माइक्रोसॉफ्ट टीम, वट एवर इज बेटर। ओके, सो गाइस इट वॉज ऑल अबाउट द के मैप, आई होप यू एन्जॉयड इट एंड आई ट्राइड माई बेस्ट टू एक्सप्लेन, इफ नॉट गेट एनी थी लेट मी नो, टिल देन टेक केयर, हैव ग्रेट।